मेरे मन में वास कर बड़ा दे भला भी कदापि अहंकार ना आदि बड़े प्रतापी भरम बने ना हानि करे तू ही है एका तू ही रचेता स्वामी विनाशकारी आप ही बट सांग रचे जो कभी मचलता मन नादान समझ मन माफ करती मान बटे जो कभी विफलता पर वरदान में मुझ में साफ कर